कलबुर्गी जिले के सेडम शहर में स्थित तहसीलदार कार्यालय में बम रखे जाने की धमकी से जुड़ी एक घटना सामने आई है। अज्ञात व्यक्तियों ने तहसीलदार कार्यालय की आधिकारिक ईमेल आईडी पर बम होने की धमकी भरा ईमेल भेजा है। जैसे ही धमकी भरा ईमेल देखा गया, तुरंत पुलिस को सूचना दी गई। मौके पर बम स्क्वाड और डॉग स्क्वाड को बुलाया गया। आम जनता और कार्यालय के कर्मचारियों को बाहर निकालकर पूरे भवन की इंच तक गहन जांच की गई। बाद में ये पुष्टि हुई कि ये एक फर्जी बम धमकी थी। फिलहाल सेडम थाना पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि ये ईमेल किसने भेजा। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Kebab Corner Restaurant and Banquets, Imran Silk House, Archery Group of Institutions, and by Ideal with G. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Kebab Corner Restaurant and Banquets, Imran Silk House, Archery Group of Institutions, and by Ideal with G.